हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको पता है लीकअप टैबलेट किस काम आती है? नहीं पता तो चलिए मैं बताता हूँ। लीकअप टैबलेट एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg की स्ट्रेंथ में प्रेजेंट है। दूसरी इसमें फिनाइलिफिरिन हाइड्रोक्लोराइड जो कि 5 mg की स्ट्रेंथ में प्रेजेंट है। और तीसरी इसमें क्लोरफेनामाइन मेलेट जो कि 2 mg की स्ट्रेंथ में प्रेजेंट है। लीकअप टैबलेट सूखी खांसी को ठीक करती है। इसके अलावा और भी कई प्रकार की कंडीशन को ठीक करती है, जैसे आँखों से पानी आना, नाक से पानी बहना, गले में खराश होना, छींकें आना। तो इस प्रकार की कंडीशन को ये टैबलेट ठीक करती है। वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।